हेलो दोस्तों, ये देखिए आज हम एक फिर से नया वीडियो लेके आ गए हैं और आज हमने एक माइक खरीदा है। माइक के बारे में आपको बताने जा रहे हैं। और माइक है अच्छा खासा, इससे हो सकेगा हम वीडियो भी बनाएंगे, गाना गाएंगे, जो भी अगर कुछ बोलना रहेगा या फिर किसी मतलब कि कोई संस्थान हुआ या फिर यहाँ माता जी का पंडाल सजाएंगे, उसमें भी बोल के इसको बुलाना होता है, बताना होता है। तो माइक का इस्तेमाल हम करेंगे और भी कई सारे कामों में आएगा माइक। तो आज हम खोल के अपने माइक का अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं कैसा है हमारा माइक, क्या है, किस तरीके का है। बाकी ये देखिए हमारा माइक है, जेके का माइक है, अच्छा खासा है। इसकी ब्रांड भी देखने में अच्छा दिख रहा है। और ये हमारा माइक इस टाइप का ना होकर के इस टाइप वाला है माइक। और हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं। वाह, ये देखिए हमारा माइक है। हेलो, माइक चेक, माइक चेक। इसको देखिए स्टैंड में लगा के इधर उधर हम घुमा सकते हैं जैसा हमें चाहिए। ऊपर करना ऊपर, नीचे करना नीचे। और यहाँ से हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। जेके ब्रांड का उसका लोगो भी लगा है। काफी अच्छा खासा इसका वायर भी दिया है। खोल के देखते हैं, लंबा वायर लग रहा है। येलो कलर का वायर है, बहुत ही नरम है, रबर टाइप है, फ्लेक्सिबल है। देखो ये बहुत ही अच्छा खासा है। और इसकी पिन को हम यहाँ पे लगाएंगे, इस टाइप। यहाँ पे देखो लॉक हो गया। और इसको निकालना होगा तो इसको दबा के ऐसे खींचेंगे, निकल जाएगा। और फिर लगाना होगा, फिर ऐसे लगा के ऐसे दबा देंगे, लॉक हो जाएगा। और आइए अब हम अपने माइक को चेक करते हैं, लगा के इसको साउंड में देखते हैं इसकी आवाज आती है कि नहीं आती है। हेलो हेलो, ये वहां से उसका मोड चेंज करिए। खड़ा है, उसको साउंड को इधर घुमाइए ऐसे। बस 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 बस। FM mode, AUX mode। हेलो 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 हेलो। वाह, ये देखिए हमारा माइक रेडी हो गया है। अब हम इससे बातें करेंगे, इससे बोलेंगे, माइक को लगा के अच्छा खासा हमारा आवाज भी आ रही है। वाह, नाइस। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।